स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे शमशेर बहादुर सिंह द्वारा रचित कविता वह सलोना जिस्म। शमशेर बहादुर सिंह का जो वैवाहिक जीवन था मात्र 5 वर्ष चला। 5 वर्ष बाद उनकी पत्नी का देहांत हो गया और उसकी याद में ताउम्र वह कविताएं लिखते रहे, उसकी यादों को कविताओं में ढालते रहे। तो अपनी पत्नी के सलोने जिस्म की याद में ये कविता शमशेर बहादुर सिंह ने लिखी है। अपनी पत्नी के शरीर को, उसके जिस्म को याद करते हुए वो कहते हैं कि शाम का बहता हुआ दरिया कहाँ ठहरा, उसकी पत्नी का, उसकी प्रिया का शरीर जो है अद्भुत है। शाम के बहते हुए गीत की तरह है। शाम का बहता हुआ दरिया कहाँ ठहरा, उसके प्रेमिका, उसकी प्रिया, उसकी पत्नी का शरीर का जिस्म उस गीत की तरह है जो शाम को एकाएक फूट निकलता है। शाम को बहता हुआ दरिया की तरह उसका जो जिस्म है वो शाम को एकाएक फूटने वाले गीत की तरह है। और वह कहाँ ठहरा, वो कहाँ ठहरता है, उसकी याद कहाँ ठहरती है। जिस तरह से एकाएक एक गीत जो है शाम के समय एकाएक गीत जो है वो निकलता है, तो मेरा प्रेमिका का शरीर भी उस गीत जैसा है। शाम के बहते हुए दरिया, शाम का जो एक दरिया बहता है, यादों का दरिया बहता है, उसकी तरह ही मेरी प्रेमिका का, मेरी पत्नी का शरीर है वो कहाँ ठहरा, वो कहाँ रुकता है, वो रुकने का नाम नहीं लेता है। सांवली पलकें नशीली नींद में जैसे झुकी, मेरी प्रिया का शरीर जो है वो उसकी नशीली सांवली पलकें नींद से झुकी रहती हैं। सांवली पलकें नशीली नींद में झुकी, उसकी, मेरी प्रेमिका का, मेरी पत्नी का जो शरीर है उसकी सांवली पलकें और नशीली नींद में झुकें जैसे मेरी प्रेमिका, मेरी पत्नी नशीली और सांवली पलकें नींद से झुकी रहती थी। चांदनी से भरी भारी बदलियां हैं और चांदनी से भारी भरी बदियां और हृदय में चांदनी की तरह चमकने वाली बदलियां जो हैं वो उसके हृदय में है। चांदनी की तरह, जिस तरह से बादलों में चांद चमकता हुआ दिखाई देता है, उसी तरह से मेरी जो पत्नी है चांदनी से, उसकी जो यादें हैं, प्रिय मिलन की यादें जो हैं वो चांदनी की चमकीली बदलियों की तरह हैं। ख्वाब में गीत पेंग लेते हैं और ख्वाबों में, सपनों में जो गीत हैं, पेंगना होता है, पेंग झूला झूलना, और ख्वाबों में अर्थात सपनों में गीत जो है वो झूला झूल रहे होते हैं और प्रेम की गुइयाँ झुलाती हैं उन्हें। प्रेम की गुइयाँ अर्थात प्यार से, गुइयाँ होता है सहेलियाँ, सखियाँ झुलाती हैं। उन सपनों के गीतों को प्यार से सखियाँ जो हैं वो झूला झुलाती हैं। प्यार की सखियाँ जो हैं उनको झूला झुलाती हैं। उस तरह का गीत, वैसी नींद, वैसी शाम सा है वह सलोना जिस्म। मेरी प्रेमिका, मेरी पत्नी, मेरी जो प्रिया है, उस तरह का गीत, उस तरह का गीत, वैसी नींद, वैसी शाम सा है। वैसा ही गीत है जो शाम को निकलता है, वैसे ही नींद है और वैसी ही शाम है। उस शाम जैसा है, उस नींद जैसा है, उस शाम को निकलने वाले गीत जैसा है वह सलोना जिस्म। मेरी प्रेमिका का, मेरी पत्नी का वह सलोना जिस्म जो है उसी तरह का है। उसकी अध खुली अंगड़ाइयाँ हैं, मेरी प्रेमिका, मेरी पत्नी, उसकी अध खुली, उसकी हल्की सी आधी खुली हुई अंगड़ाइयाँ, कमल में लिपटे हुए दल, उसकी पत्नी की हल्की सी अंगड़ाई बहुत मादक है, बहुत कोमल है। कमल के लिपटे हुए दल, कमल की आधी खुली हुई पंखुड़ियाँ जो हैं, जो आधी कमल से लिपटी होती हैं, आधी खुल जाती हैं, वैसा ही मेरी
प्रेमिका, मेरी पत्नी जो है वह उसका शरीर है। कसे भीने गंध में बेहोश भंवरे को, वह जिस तरह से कमल में लिपटे हुए दल, पंखुड़ियाँ जो हैं आधी खुली रहती हैं और उसकी अधखुली अंगड़ाइयाँ, मेरी प्रेमिका की अधखुली अंगड़ाइयाँ कैसे हैं, ठीक वैसे ही हैं जैसे कमल की पंखुड़ियाँ जो हैं आधी खिल जाती हैं और आधी कमल से लिपटी हुई रहती हैं, वैसे ही मेरी अधखुली प्रेमिका जो उसकी अंगड़ाइयाँ हैं मेरी प्रेमिका की हैं, कमल से लिपटे हुए दलों की तरह। कसे भीनी गंध में बेहोश भंवरे को, और वह जिस तरह से कमल जो है अपनी भीनी भीनी गंध से भंवरा जो है उसमें बेहोश हो जाता है, कस लेती है, कमल जो है भंवरे को कस लेता है, वैसा ही मेरी प्रेमिका की अंगड़ाइयाँ थी उनमें मैं कसा चला जाता था। वो प्रेम जो अंगड़ाइयाँ थी मेरी पत्नी की, जिस तरह से कमल भंवरे को अपने अंदर कस लेता है, कस के पकड़ लेता है भीनी भीनी का और बेहोश हो जाता है, वैसे ही उसकी अंगड़ाइयों से मैं बेहोश हुआ जाता था। वह सुबह की चोट है हर पंखुड़ी पर, रात के तारों भरी शबनम, और सुबह की चोट, वह सुबह की चोट उन पंखुड़ियों पर, कमल पंखुड़ियों पर ओस की सुबह सुबह की चोट, प्रेम भरी ओस की जो चोट है, जो कमल की पंखुड़ियों पर ओस की बूंदें गिरती हैं, कमल बूंदें गिरती हैं, प्रेम का प्रहार, और रात भर जो बूंदें गिरती हैं वो प्रेम रूपी प्रहार है। वह सुबह की चोट है हर पंखुड़ी पर, जो रात भर प्रेम रूपी जो शबनम गिरती है उन पंखुड़ियों पर, वो मेरी प्रेमिका का मेरे द्वारा दिया हुआ प्रेम है। रात की तारों भरी शबनम, और तारों के रूप में जो शबनम, ओस, तारों के रूप में रात भर चमकने वाले तारे ओस बनकर जो हैं वो गिरते हैं, ओस बनकर गिरते हैं, और कहाँ डूबी हैं नरम कलियों के, फिर झटकते हैं हवा की ठंड को, कहाँ डूबी है नरम कलियों की। रात भर शबनम जो है, तारों रूपी शबनम रात भर जो पंखुड़ियों के ऊपर गिरती है, तो मेरा प्रेम वह ठीक वैसा ही मेरा प्रेम रात भर उसके ऊपर गिरता था। नरम कलियों के पर झटकते हैं हवा की ठंड में, और नरम कलियां, वह जब सवेरा होता है तो वो नरम नरम, जिस तरह से कमल नरम कलियां के पर झटकते हैं, नरम नरम जो पंखुड़ियां हैं वो झटके मारकर जो है कमल की कोमल कोमल नरम नरम पंखुड़ियां हैं, हवा की जो ठंडक है, हवा की ठंड को एकदम झटक देती है, जैसे खुलती हैं तो एकदम हवा की जो ओस की बूंदें एकदम बिखर जाती हैं, जब जोर से झटके के साथ वो पंखुड़ियां खुलती हैं तो वो हवा की ठंड को जो है एकदम किनारे से झटक देती हैं और उसका सामना करती हैं। तितलियां गोया चमन की फिजा में नस्त्र लगाती हैं। तितलियां गोया होता है मानो तितलियां जो हैं, कवि कह रहा है कि ऐसा लगता है मानो तितलियां, फिजा होता है बगीचा या उद्यान, तितलियां जो हैं अपने पंखों को हवा में ऐसे हिला रही हैं, मानो वो तितलियां हवा में अपने पंखों को ऐसे हिला रही हैं कि मानो नस्त्र होता चाकू, तितलियां गोया चमन की फिजा को, तितलियां जो है मानो उद्यान की फिजा, उद्यान के वातावरण को अपने पंखों से चाकू लगा रही हो, मतलब उद्यान के वातावरण को अलग कर रही हो, नस्त्र लगा रही हो। तितलियां मानो चमन उद्यान की वातावरण में चाकू जो है वो लगा रही हो। किस तरह एक पल है ये समा जगे हुए उस जिस्म का, कहता है किस तरह से एक पल है ये समा जगे हुए उस जिस्म का, कहता है किस तरह से मेरी वो प्रेमिका जो है, एक पल है ये समा, एक पल ये यादें जो हैं वो आती हैं उस जगे हुए जिस्म की। मेरी प्रेमिका जो आज मेरे पास नहीं है, मेरी पत्नी जो मेरे पास नहीं है, एक पल का ये समा जगे हुए उस जिस्म का एक एक क्षण जो है उसको मुझे याद आता है, मैं उसको याद करता हूँ। जहाँ शामें डूबकर फिर सुबह बनती हैं, और मुझे उसकी इतनी याद आती है कि शाम को
मैं उसकी यादों में जहाँ शामें डूबकर फिर सुबह बनती हैं, शामें जहाँ शामें डूबकर फिर सुबह बनती हैं, शाम मैं उसकी यादों में डूबा रहता हूँ और असंख्य शामें जो हैं मैंने उसकी यादों में बिता दी हैं और फिर एक नई सुबह हो जाती है। पूरी रात में अपनी प्रेमी अपनी पत्नी को ये विषय में सोचता रहता हूँ और शामें जो है डूबकर दोबारा से सुबह बन जाती हैं। एक एक और दरिया राग बनते हैं कमल। और कहता है एक एक हर एक याद, हर एक जो शाम है, एक एक गीत जो है मेरी प्रेमिका का शरीर जो है, हर एक शाम एक गीत, राग का दरिया है। एक राग जो लगातार राग बनता है, वो मेरे राग चलता है, गीत बनता है, वो मेरी प्रेमिका का, मेरी पत्नी का शरीर है। कमल, और वो कमल फानूस रातें मोतियों की डाल दिन में। और फानूस होता है झूमर, और उस मेरे हृदय में बहने वाली यादें जो हैं, प्रेम की नदी जो है, जो प्रेम का गीत जो है वो बनती है। और यादों की नदी में जो कमल, उन यादों की नदी में जो कमल खिलते हैं, यादों की नदी में उगे कमल जो हैं वो मानो चमकीले झूमर, फानुस झूमर, चमकीले झूमर जैसे जो हैं वो बन जाते हैं। और रात भर जो तारे जो हैं चमकते, दिन में तारे चमकते हैं, दिन में मानो मोतियों जैसे, मोतियों की डाल बन जाते हैं, वो मानो मोतियों के डाल जो हैं वो बन जाते हैं दिन में। साड़ियों के से नमूने चमन में उड़ते छबीले, और छबीले तितलियाँ जो चमन में, उस बाग में जो तितलियाँ उड़ती हैं, वो मानो जो दिन भर बाग में तितलियाँ उड़ती हैं, तो मानो मेरी प्रेमिका की साड़ियों पर बने डिज़ाइन और नमूने हैं, नमूने की तरह मेरी स्मृतियों में, मेरे दिलो दिमाग में वो कौंधते हैं। गुनगुनाता भी है सजीला जिस्म है, और एक गीत की भांति उसका वो सजीला जिस्म मेरे अंदर गुनगुनाता रहता है, जागता भी है और लगातार जागता रहता है, लगातार उसकी याद मुझे आती रहती है, और जागता भी है, मौन सोता भी है। और एक तरफ वो जागता भी है, उसका सुंदर शरीर जो है, जो मेरी प्रेमिका का साड़ियों के अंदर, साड़ियों से सजा हुआ सुंदर शरीर जो है वो मुझे जगाता है, मुझे आशा बनाता, कुछ कुछ मुझे जगाता है, तथा कुछ कुछ वो मौन की तरह अलसाया सोता हुआ मुझे दिखाई देता है। एक दुनिया की उम्मीद सा, और मुझे वो गीत, वो उसका शरीर धैर्य बंधाता है। एक उम्मीद सा, एक उम्मीद, उसकी याद जो है वो एक उम्मीद जो है मुझे जीने की आशा देती है। मेरी प्रिय का, मेरी प्रेमिका का, मेरी पत्नी का शरीर ऐसा है। इस कविता में शमशेर बहादुर सिंह अपनी पत्नी को याद कर रहे हैं और कविता में अपनी पत्नी को ढाल रहे हैं। ये जो सलौना जिस्म है, ये सलौना जिस्म उसकी पत्नी का सलौना जिस्म है, और उसकी यादों में डूबा रहता है। उसी का वर्णन इस सलौना जिस्म कविता में शमशेर बहादुर सिंह जो हैं वो कर रहे हैं। तो आपने इस कविता को पढ़ लेना है। उसके बाद में एक और छोटी सी कविता बच की सुनाफत, उसको भी करवा दूंगा। ठीक है, आपका धन्यवाद।